हेलो दोस्तों, एक और न्यू व्लॉग में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज है दुबई में मेरा चौथा दिन और एक अच्छी सुबह। बज चुके हैं लगभग 7:30 और मुझे 8:30 बजे तक पहुंचना है। 8:30 से पहले ही पहुंचना है मरीना में, जहां पर मैं इससे पहले वाले व्लॉग में आपने देखा, जहां पर मैंने धो क्रूज़ राइड की थी, उसी लोकेशन पर लगभग पहुँचना है मुझे, क्योंकि हम जा रहे हैं मॉर्निंग क्रूज़ के लिए। और मॉर्निंग का जो याट है उस पर ब्रेकफास्ट भी होगा और काफ़ी अच्छी लोकेशन पर वो हमें लेकर जाएगा। तो चलिए उसकी राइड करते हैं। उसके लिए मुझे सबसे पहले मेट्रो स्टेशन जाना है और वहाँ से DNCC मेट्रो स्टेशन को पकड़ना है और उसके बाद वहाँ पर पहुँचेंगे, फिर देखेंगे कि वहाँ का एक्सपीरियंस कैसा रहता है। मुझे याद तो पहले ही दिन से करना था, लेकिन पहले दिन से मैं इसलिए नहीं कर पाया क्योंकि वो बुक नहीं हो रहा था। उसकी बुकिंग ऑनलाइन करनी थी, ऑफलाइन हो नहीं पा रही थी, और ऑनलाइन भी जो है मेरे बैंक से कुछ प्रॉब्लम आ रही थी, तो इसीलिए याट की बुकिंग नहीं हो पा रही थी। पर फाइनली हो गई, तो आज हम जा रहे हैं। दोस्तों, आप देख सकते हैं कि मैं इस वक्त मरीना वॉक पे चल रहा हूँ और जो लोकेशन बताई गई थी बस वहाँ से लगभग आधा किलोमीटर की दूरी बची है। वहाँ पर पहुँचने की कोशिश कर रहे हैं। अभी 15 मिनट का वक्त है याट के चलने में, तो वहाँ पर पहुँचेंगे और उसके बाद फिर देखते हैं कि क्या रहता है सीन। दोस्तों, अभी मैं जिस डायरेक्शन में गूगल मैप दिखा रहा था उधर गया था, तो वहाँ पर इन लोगों ने मुझे बताया, एक बंदा मिल गया, उसने कहा कि आपको दूसरे डायरेक्शन में जाना है, 5 मिनट की बाकी। तो अब मैं इस डायरेक्शन में आया हूँ और मुझे तो यहाँ पर काफ़ी लोग दिख रहे हैं। शायद यही है हमारा यार्ड जो बोर्ड होने वाला है, तो चलिए देखें। दोस्तों, यहाँ पर एक्सक्लूसिव यार्ड के ऑफिस में जो बंदे ने मुझे भेजा था, वहाँ पर मैं आया और उन्हें मैंने अपना ऑनलाइन टिकट शो किया, तो उन्होंने मुझे बोर्डिंग पास दे दिया है। इसमें X6 लिखा हुआ है। जी हाँ, X6 ये बोर्डिंग पास है हमारे यार्ड का, और इस पास को लेकर हमें जाना है। यहाँ पर एकदम एयरपोर्ट की तरह आपको बैठना है और जब उस यार्ड की बोर्डिंग शुरू होगी तो आपको बुलाया जाएगा। फिलहाल हमें वेट करने के लिए कहा गया है, तो वेट करना है और जैसे ही हमारा टाइम आएगा चलेंगे यहाँ से। Hello sir. Hello. How are you? Fine. Good. Please welcome. Dear guests, before sailing, please pay attention to this safety video prepared by the Dubai Maritime City Authority, containing helpful safety information in the unlikely event of an emergency situation. As soon as on board, guests are advised to familiarize themselves with the location of safety equipment and emergency exits, which are clearly marked around the boat. For your safety, please remain seated while the boat is departing or arriving, as the boat might move more than normal. During the journey, always keep children close to you. Please notify the crew immediately and wait for their
to rescue the person in water. In the extreme and unlikely event, if the captain orders to abandon the boat, please proceed calmly to the evacuation area and put on the life jackets as instructed by the captain or crew. Guests with children must take the children's life jackets with them and are advised to put their own life jackets before assisting them. And also having excellent days of monitoring. And also for the Cristiano Ronaldo, guys owning a garden. So this is the one side is the hotel. Running on the red lights, the middle finger was a peace sign. We were sipping on I was on a wild ride. दोस्तों याट का जो सफ़र था काफ़ी मज़ेदार रहा, काफ़ी औसम रहा। अब हम उससे उतर चुके हैं और यहीं पर मरीना वॉक पर बहुत सारी बेंचेस लगी हैं, उसी पर बैठ कर मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ। तो ओवरऑल एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा रहा। इन्होंने ब्रेकफास्ट दिया था, इसके अलावा आप डिनर और लंच का ऑप्शन भी चूज़ कर सकते हैं। अगर आप जिस टाइम पर जाना चाहें उस टाइम पर ये आपको मिलेंगे, पूरा दिन चलते हैं। तो वैसे तो काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा। आज की वीडियो को यहीं पर ख़त्म कर। अगर आपको ये व्लॉग पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर कीजिए। ऐसे इंटरेस्टिंग व्लॉग देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखिए।